सांस फूलने के मुख्य रूप से 2 कारण होते हैं। एक तो आपका हार्ट में प्रॉब्लम हो सकती है या दूसरा लंग्स में। तो इसको आप बहुत आसानी से पहचान सकते हैं कि हार्ट में प्रॉब्लम की वजह से सांस में प्रॉब्लम आ रही है या लंग्स में प्रॉब्लम की वजह से। तो अगर आपको बैठे-बैठे सांस फूलती है, बिना कुछ काम किए ही सांस फूलती है, तो इसका मतलब यह है कि लंग्स में कोई प्रॉब्लम है, तो इसमें लंग्स को ट्रीट करने की ज़रूरत है। अगर आपको सीढ़ी चढ़ने पर सांस फूलती है या कुछ भारी काम करने पर या थोड़ी चढ़ाई चढ़ने पर सांस फूलती है, तो इसका मतलब यह है कि आपकी हार्ट में प्रॉब्लम है। तो इस तरह से आप पहचान करके आप ट्रीटमेंट ले सकते हैं और आप ठीक हो सकते हैं। तो थैंक यू सो मच। आप सदा स्वस्थ रहें, अपना ध्यान रखें।